Hi, this is Rakesh. Welcome back to High Peak Extreme. Right now we are at Jodhpur Airport. Now the time is 11 a.m. We'll be now going to a quite famous hotel over here, which is just 2 to 3 kilometers from here. The hotel name is Hotel Priya. We'll have the breakfast there. We'll check in, keep the luggage, and then we'll start exploring Jodhpur. We are here the whole day. Whole day we'll be here. And even tomorrow we'll be in Jodhpur itself. Then tomorrow night we are taking a train and we'll be moving to Jaisalmer. So in Jodhpur we'll be first now going to Khimsar. So now let's go to Khimsar. We'll explore Khimsar. Then again we will be coming back to Jodhpur. Then we'll explore Jodhpur. Khimsar is around 100 kilometers from here. So now let's move. We have come to Hotel Priya and restaurant. This is quite famous in Jodhpur. I have taken a breakfast, which is of 4 puris and a side dish and sweets is there, and even meals for my family. You can see this. After having the breakfast, I will show you the room. Here I no need to say the food is good. If you're in Jodhpur, you can try here. ये कब बनाया रूम? अभी बना क्या? कितना महीना हुआ? अभी हो गया, 2-3 महीने हो गए. अच्छा, ये रूम रेनोवेट करके क्या? अच्छा, काम चल रहा है अभी भी? अभी भी चल रहा है. अच्छा. अभी फिलहाल 22 रूम हो रहे. कितना रूम हो रहा है? टोटल 26. 26 हो रहा है इधर? 27. अच्छा. Yeah, this is the room. He says it's just recently got renovated. The room is good. One extra bed is here. Bathroom is little small, but it's neat and clean. Okay. I got this for 2300 net. With extra bed, breakfast is not included. Now we'll keep our luggages here and we'll move to Khimsar sand dunes. This is Khimsar sand dunes. Actually, this is a private property. Inside one big hotel is there, ITC I think so. Inside the view is also very good. If you have the booking in Khimsar Fort, then you can go inside, or else you can't go. They are not allowing it. Actually, we are seeing it from the outside. The view is nice. Actually, we should have stayed here for a night. Yeah. Now we'll go to Jodhpur and we'll explore some 2-3 forts are there. We'll go there now. From Khimsar sand dunes, we came straight to Kelana lake boating. Motorboat per person is 100, speedboat per person is 200. This is an artificial lake. Let's go and check it out.
This is speed boat, 200 per person, 3 minutes drive. Kiranal Lake is over. Here speedboat is there, motorboat is there. I suggest to you, you go for speedboat, and even zipline is there. That is also okay. 200 per person they are charging for that. This one is Makhani Alassi. This one is special rabdi. This is tarpini, and this is rabdi jalebi, and this one is gunpak, and this is mirchi vada. रेजिडेंस म्यूजियम आगे होटल है ताज नरसिंह जी के पास। अच्छा, इसका अगला बिल्डिंग हनुमान सिंह पगड़ी पे फोटो लगी। हनुमान सिंह फादर उमेश सिंह जिन्होंने महल बनाया। अच्छा अच्छा, उन्होंने बनाया महल। अच्छा, आपका एंट्री यहाँ से, इसमें राजा रहते रॉयल फैमिली। ये होटल का रिसेप्शन है, सेंटर हॉल, डाइनिंग हॉल, पिक्चर हॉल, 100 कमरे होटल में ताज ग्रुप खिला रही है। इसमें प्रियंका चोपड़ा का शादी, फिल्मों की शूटिंग, हज़ारों शूटिंग हुई हुई है। अभी रूम का रेट है मिनिमम 40-50 हज़ार से 5 लाख रुपये वन नाइट, है ना। तो इस जगह पे ये पूरा रूम यही है ना। सारे रूम ही। अच्छा अच्छा, घूमने का तो ये है, 5 कमरे बैक साइड में। यहाँ राजा रहते। अच्छा, पहले इनका मॉडल आया फिर महल बना। इसको बनने के लिए 15 साल लगे थे। हाँ हाँ, 3000 लेबर हाँ काम किया, ये महल बना उस समय। ओ, करेन वगैरह लगी थी, 3000 लेबर थी और लागत 1 करोड़ के अंदर। अच्छा, हाँ हाँ, उस समय की बात है। 1947 में आज़ादी हो गई, राजा का राज खत्म हो गया। ये नया पैलेस, पुराना वो है मेहरानगढ़, देखा आपने, 7 किलोमीटर बहुत वो जाना है अभी। हाँ, वहाँ रहते थे। अच्छा, उसमें घूमने का 2 घंटे लगेगा। बहुत बड़ा भी है, पुराना भी है। लेबर यहाँ के 3000। ये इंग्लैंड का इसका मॉडल लेकर आया है ना, पेंटर पोलैंड से, जिन्होंने पेंटिंग बनाई। उस समय ये हॉल क्या था, दीवाने आम, अंदर देखेंगे दीवाने खास, दीवाने आम था, आम पब्लिक मीटिंग हॉल, शादियाँ वगैरह होती है यहाँ पे। पीछे का गार्डन है ना, शादियाँ वगैरह, फिल्मों की शूटिंग होटल के अंदर, सेंटर हॉल है होटल के अंदर है। आपको उसमें जाना, घूमने का, देखने के लिए 1 दिन का टिकट है 6500 रुपये। 6500 में ये देखो, चाय पी के जा रहा है एक बंदा। अच्छा, रूम का रेट है 60-65 हज़ार, 5 लाख। 5 लाख किसका है, महारानी सूट। सूट का मतलब क्या होता है, खाना पीना पूरा पैकेज। ये महारानी सूट है, अंदर बेडरूम है, ऐसे बाथरूम बने हुए, उसमें खाना पीना वाइन वगैरह पूरा साथ में। वन नाइट किंग, एक रात के लिए राजा बन नाम के पैसे, 7 लाख 5 लाख रुपये। अच्छा, पूरा फैमिली यहाँ पे रहती है अंदर। अच्छा, पहला पाव रेजिडेंस, सेकंड म्यूजियम, थर्ड होटल। बनाने वाला दादा उमेश सिंह, पोते का परिवार गज सिंह जी रहते हैं ना। अच्छा, गज सिंह, लड़का लड़की, पोता पोती, 7 लोग रहते हैं। पूरा प्राइवेट है, गवर्नमेंट का। अच्छा, मुझे देखो पहले का है, अभी ऐसा नहीं मिलेगा। अच्छा,
शिकार किए हुए हैं, अभी बंद हो गया। हाँ। ये खाल असली है, अंदर भूसा भरा हुआ है। हाँ हाँ। मांडा को शिकार किया, चमड़ा उतार के भूसा भर के रखा हुआ है, यहाँ फोटोग्राफ बना ले सकते हो। हाँ। पहला जमाने की लाइट है, बगिया पे पहले लगा। अच्छा, ऐसा ऐसा लगाते हैं। अच्छा अच्छा। चार साल में राजा बने गज सिंह जी, अभी 73 के हो गए। मसाल वेलकम के लिए, छवर वेलकम करने का संख देखो, इसमें मारवाड़ जोधपुर लिखा हुआ है, जोधपुर मारवाड़, तो ये अपने मारवाड़ का एरिया, उदयपुर मेवाड़ जोधपुर मारवाड़। चढ़िया इंस्ट्रक्स उड़ा बेगा सारा। हाँ। तो इसे महाराजा उमेश सिंह पहले यूज करते हैं। इंग्लिश प्रॉपर्टी चाय कॉफी के लिए गोल्ड पॉलिश, टी कॉफी के लिए भी महाराजा उमेश सिंह, टी कॉफी के बाद में वाइन गिलास। अच्छा, ये सब बेल्जियम गिलास के देखो आप, छोटे गिलास, बड़े गिलास, टक्कीला गिलास वगैरह ना, ये सब बेल्जियम गिलास के वाइन वगैरह। अच्छा, डाइनिंग टेबल, डिनर सेट, वाइन गिलास, ग्रामोफोन गाना सुनने के लिए, पुराना फर्नीचर, वो एयर कंडीशन हवा आने के लिए देखो पहले का। हाँ हाँ। और ये पोलो खेलते थे घोड़े पे, घोड़े का काठी रखा हुआ है, कैमल पे पोलो खेलते थे उमेश सिंह जी, चांदी का टी शर्ट है होते हैं बैठने के लिए, पोलो में खेलते, पोलो पोलो ना, पोलो अपने पहले भी चलता है अभी भी चलता है। अच्छा, ये बड़े बड़े गुलदस्ते हैं, वाइन वगैरह हैं, छोटे बड़े टकेला सब बेल्जियम गिलास है। सेंट इंग्लैंड से, अंतर वगैरह स्प्रे है, गुलदस्ते हैं, फ्रूट बास्केट वगैरह इंग्लैंड से, सेंट वगैरह कलम है मूल पंख वाला, देखो आप कलम, पेन दवात, पेके दवात, पेपर कटर, पेपर वेट, स्टेम्स, स्टेम लगा रहेगा राइटिंग का। रानी का ड्रेसिंग रूम श्रृंगार करने के लिए पूरा बेल्जियम ग्लास का है। अच्छा। रकम करने के लिए राजा का राइटिंग टेबल, कलम, लेटर वेट, पूरा बेल्जियम ग्लास देखो आप, श्रृंगार करने के लिए और राइटिंग टेबल, कलम, लेटर वेट, दस्ते हैं, कांच की अलमारी है, ऐसे महाराजा उमेश सिंह दादाजी। लकड़ी का टाइल देखो उस समय का, दिन का है, पानी के फुहारे लगे हुए। अच्छा, ये लकड़ी का है। हाँ, राजा का सिंहासन सामने, पेंटिंग देखो अंग्रेज बना है, रामायण है, राम लक्ष्मण सीता स्वयंवर, रथ में गोश्त पॉलिश है ना, पहला वाला दीवाने आम, ये दीवाने खास फोटोग्राफ दे लो सबके लगे पेंटर, ये था पोलैंड वाला जिन्होंने सारा पेंटिंग बनाया। हाँ। रावण की लंका अशोक वाटिका देखिए आप, ये जो सिक्का जमीन प्रवेश हो रहे हैं, लोग कुछ पड़े अमेरिकन डायमंड, घड़ी का शौक था ना। अच्छा, उस जमाने के सर, अब तो अनमोल है, लाखों रुपए की, दादा का शौक था। चाबी दोगे चलेगी, वैसे बंद है। अच्छा, ये भी देखो घड़ियाँ, टेबल दीवार पे घड़ियाँ देखो आप, तो राजा का शौक था घड़ी का, उमेश सिंह चाबी लगा था, चाबी देना लाइट हाउस की, ये देखो आप पिंजरा में घड़ी, तराजू में घड़ी, ये पूरा, ये सब कहाँ बना हुआ है कैलेंडर, ये सब आउट ऑफ इंडिया, बाहर से बना हुआ है, इंग्लैंड, फ्रांस, सऊदी अरब, उधर से आया है। लकड़ी का ज्वेलरी बॉक्स है। हाँ, ज्वेलरी बॉक्स, ज्वेलरी बॉक्स। अच्छा, लकड़ी का उड़न का बना के रखा। उम्मेद भवन पैलेस इज ओवर, नाउ विल गो टू विंटेज कार म्यूजियम। Tracks in the snow and I'm friends with the cold rain and thunder. Frozen my bones. I'll never get tired of the enemy. Got them both pulled tight in front of me. I'm a hunter with an arrow in my hand. Hear the shadows follow me over the hills in the evergreen. Trade my soul. Morris to Cole. Carry on into the wild. Now at Mehrangarh Fort, here even zipline is there, Rao Jada Desert Park is there. We'll first see this one from
उमेद भवन एट 6-7 किलोमीटर्स. नाउ वी विल गो एंड सी मेहरानगढ़ फोर्ट. ब्लू सिटी व्यू. How big, huh? Mehrangarh Fort is over. Now we'll go to Jaswantara. After that we'll go to Mandor Garden. After that we'll go to Bishnoi village. Let's go now. Here zipline was there. They are charging 2000 rupees for zipline. We didn't do that. Let's go. This is Jaswantara. It's just opposite to Mehrangarh Fort. You can see there. That is Mehrangarh Fort. And you can see the view of the blue city, which is no more a blue city. Today's generation is being changed, and no one is preferring blue. So now it's called as a multiple color city. Yeah. Better you can skip Jaswantara. Nothing much to see here. Now we'll go to Mandor Garden. We are now at Mandor Garden. National Heritage. Inside Mandor Gardens, there's a museum. There no recording is allowed, so we were not able to take that. Overall, Mandor Garden, you can skip it. Nothing much to see here. Now we'll head to Bishnoi village. Jeep safari booking ho jata hai. अच्छा उधर से लेके आ जाते हैं. इस जगह का नाम क्या है? ये एक टूरिज्म साइट गुड़ा लेक.
अच्छा गुड़ा लेक है क्या? इको टूरिज्म साइट है तो बिश्नोई विलेज से आगे आता है। सही बात है, सही बात है। ये भी बिश्नोई में आता है? हाँ, मोहिला कुमार है, ये बिश्नोई विलेज है। अच्छा, ये अपना वैली व्हील है, इसके नीचे कोई बैरिंग नहीं, कोई इलेक्ट्रिक सिस्टम नहीं है, ओनली रूल एंड स्मॉल हॉल। अच्छा, इसके ऊपर टिकर घूमता रहता है। हाँ हाँ, जो व्हील का वजन है वो 100 किलो, ये सीमेंट एंड कंक्रीट का बना हुआ है। अच्छा, ये 100 किलो का है? हाँ जी। ओह, ये इसके ऊपर खड़ा होता है बस? हाँ, ऐसी लकड़ी के ऊपर चलता है। वहाँ ही जी, बराबर। ये बिश्नोई वाले जाते हैं तो सिर्फ ये देखने के लिए इधर ही आते हैं? और कुछ भी नहीं इधर? और वो हिरन देखते हैं बस, खत्म। हिरन है, दरी है, ब्लॉक पेंटिंग है, वो इधर ही है ना? सब इधर ही है। अच्छा, ये क्या क्ले है ना? ये मिट्टी, मिट्टी का ही है। अच्छा, बन गया? ढक्कन है क्या? अच्छा, ये अपना विलियम दिया है, आप यहाँ से ऑयल डाल सकते हो, यहाँ से भी ऑयल डाल सकते हो। हाँ, अभी डालते हैं इसमें पानी, और उसको उल्टा करेंगे, बाहर नहीं आएगा। ये हो गया मैजिक। वो कैसे? ये कला है, अब उसको ऐसे करेंगे तब बाहर आएगा। ये हो गया अपना अलादीन मैजिक लैम्प ऑफ इंडिया, आबरा का डाबरा। आप ऑयल डाल दो 20 ग्राम कुकिंग ऑयल। हाँ, और इधर कॉटन भी। हाँ, तो इसको दिला दो लाइट के लिए 10-15 घंटे तक चलता रहे। अच्छा, और ये अपने जावा आईडी किसने के लिए? हाँ, और ये है वाटर बट, तो पानी डालेंगे जैसे बस डेढ़ से आवाज आती है। हाँ, इस काम को ब्लॉक प्रिंटिंग बोलते हैं। हम्म, और हमारी कम्युनिटी है शिपा। अच्छा, शिपा का मतलब होता है छपाई करने वाले, जो छापते हैं उनको छिपा बोलते हैं, और हम लोग नेचुरल डाइज करते हैं, केमिकल यूज नहीं करते। अच्छा, तो ये जो पीस है फिनिश होकर ऐसा बन जाएगा। अच्छा, ये जो करने के बाद ऐसा बन जाएगा? हाँ, इसको 5 बार प्रिंट करना पड़ता है, मीन्स 5 प्रोसेस में एक पीस बनेगा, 5 स्टेप। अच्छा, तो सबसे पहले हम प्रिंट करेंगे येलो कलर, एंड ये हल्दी है। अच्छा, हल्दी है? हल्दी, फिर हल्दी चेंज होती है रेड कलर में।
कैसे कैसे आप ही बोलिए? जब हम इस पे नींबू अप्लाई करते हैं इसके ऊपर, बिकॉज लेमन होता है ना और सिट्रिक एसिड, हाँ सिट्रिक एसिड हल्दी को रेड करेगा तो हल्दी रेड में टर्न हो जाएगी। ये होगी केमिस्ट्री, हम स्कूल में पढ़ते हैं लिटमस। फिर थर्ड प्रोसेस में ये डब है, हाँ इसके अंदर है मड, हाँ गम, हाँ सोप, क्ले एंड कुकिंग ऑयल इसके अंदर, सब इसके अंदर ये मिक्स्ड है। इसको बोलते हैं दाबू। दाबू ब्लॉक प्रिंट की ओल्डेस्ट टेक्निक होती है। तो ऑल थिंग्स मिक्स टुगेदर एंड प्रिंट टॉप ऑन द रेड लाइक दिस। फिर इसको ड्राई कर देंगे। ड्राई करने के बाद ये जो पूरा प्रिंटेड पीस है इंडिगो डाई ब्लू कलर के अंदर डुबो देंगे। पूरा पीस ब्लू में डिप कर देंगे। अब इसका रीज़न मड क्यों लगाते हैं रेड के ऊपर, जहाँ ये मड होगा वहाँ पे ब्लू कलर नहीं चढ़ेगा, पूरा इसका बैकग्राउंड ब्लू कलर में हो जाएगा। अच्छा, फिर ड्राई कर देंगे, हाँ। गर्म पानी से वॉश कर देंगे तो मड निकल जाएगा। अच्छा, डल रेड राइट हो जाएगा, बैकग्राउंड पूरा इसका ब्लू कलर में। ऐसे बनता है, सिंपल सा है, टाइम टेक्निक में बहुत लगता है। ये ब्लॉग होते हैं कैमल ब्लॉग। अच्छा, ये सब डिजाइन है, अच्छा ब्लॉक्स हैं और कारपेंटर्स ब्लॉक्स बनाते हैं। हमारे पास मोर देन 20,000 ब्लॉक्स इस तरह। अच्छा, 25,000। और इसका डाई से आप डिजाइन करते हैं? वैसे हमारी फैमिली यहाँ नहीं है, हम रहते हैं गांव में, हमारा फार्म हाउस है, वहाँ पे वर्कशॉप बना हुआ है। अच्छा, वहाँ पे 14 फैमिलीज की 72 पीपल काम करते हैं ब्लॉक में। इसी में ऐसे बड़े टेबल्स हैं, लोग हैं, कलर्स हैं, मतलब अच्छा स्किल में काम होता है। दरी कारपेट, दरी कारपेट यूज होता है प्लग कवरिंग में, कारपेट है वो होता है, कारपेट इधर बनता है, दरी हमारी दोनों तरफ सेम डिजाइन बनती है। अच्छा, गुड डिजाइन है ये, पूरा हाथ से बनता है? पूरा हाथ से, ये धागा डाल दिया, हां ये मेन औजार है, हां इससे बनाते हैं। एक कारपेट बनाने में कितना समय लगता है? ये लगे 12-13 दिन, रोज 6-7 दिन काम करेंगे, 12-13 दिन तैयार होगा। एक कारपेट का कितना लेते हैं आप? 6,000 से 7,000 बेचते हैं, और दो आदमी बनाते हैं, लेडीज आदमी मिलके काम करते हैं। अच्छा, ये दोनों इस तरह बैठ गया। अच्छा, ये घर में काम करें, भरोजी ने 6-7 घंटे साथ में काम किया। हाँ हाँ, और दोनों तरफ सेम डिजाइन है, दो पार्ट है धागे के, एक को डाउन किया, अप किया। अच्छा दोनों, अच्छा हाँ, ऊपर धागा नीचे से लगे और नीचे धागा ऊपर आ गया। अच्छा, अब जो धागा डाला ना हमने, पूरा लॉक हो गया, इंटरलॉक सिस्टम सा बाहर नहीं आ रहा, लॉक हो गया, बाहर नहीं आ रहा, इस तरह लॉक हो गया, डाउन अप, ये लॉक नहीं, जैसे पत्ती ने खराब हो गया धागा बाहर आ गया तो लॉक नहीं, डाउन अप, इस तरह लॉक हो गया। अच्छा अच्छा, हाँ ये वीविंग है, डाउन। अच्छा, ऊपर नीचे, ऊपर नीचे जाता है वीविंग के बाद, इधर दोनों तरफ से, हां ऊपर के ऊपर जो बने की पीछे करो, पीछे जाए भाई, इधर दोनों तरफ जाए भाई।
गया। वन टू थ्री फोर फाइव, हाउ मेनी हिरन्स आर देयर? फाइव हिरन्स आर हियर। दिस इज बिश्नोई विलेज। दिस इज द प्लेस वेयर सलमान खान शॉट सम डीप बग्स। यू नो दैट सम इयर्स वन इश्यू हैपेंड दैट द प्लेस इज दिस ओनली। दिस इज बिश्नोई विलेज। नाउ विल हेड टू जोधपुर रेलवे स्टेशन। अवर जोधपुर टूर इज कंप्लीटेड। We are right now heading to Jaisalmer. We'll end our video here itself.